हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हम तमिन का फोन से ये कर रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं। वो देखो साला हमको बोल रहा था कि हम व्लॉग नहीं बना सकता है, लेकिन हम बना सकते हैं ना। अभी पानी में जा रहा है गाइस, क्या बात होता है। इसका फोन हम पानी में बाद में गिरा देगा, किसी को मत बताओ। आगे तो मना ओके lagi nang kokal gen nomor longpen ka lang ka longpen ka sila nok lo solde तो गाइस छोटा सा नदी हम लोग पार कर चुके हैं। अभी आगे बढ़ते हैं। हाँ क्या कौन अमोग लाना ये कौन सा बेवकूफ ngok ming ma kamola na di kai zun nok ka tuk jobung ko tima ai dui ke din na berga ma ai ngoni ko lo ka ai emol nget ngo yakan ne jagala tak ngok rak to ka ha ha guys कौन हम दोनों में से जा रहा है इंसान हम है thank you guys, thank you for supporting me yeah kinner thank you guys, thank you for supporting। so hey guys, welcome back to my YouTube channel। so आज हम लोग यहाँ पे इसको को क्या देने आए हैं? मोटू, ये है मोटू का बहन। हाय मोटू जी। मोटू मोटू कोई ग्रेनेड हम तो अपलोड करेगा, हो जाएगा। नो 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 मोटू मोटी को नमक खिलाते हुए यहाँ पे मोटू मोटी को नमक खिलाते हुए। अभी ये मोटी को कहाँ ले जाएगा पता नहीं। हाय मोटी, हेलो। वो देखिए मोटू हैंडसम बॉय। अभी मोटू बोल रहे कि इसको पानी पिलाने के लिए पहले डालेगा। मोटू मोटी को कहाँ ले जा रहे तुम? सिंगर यहाँ पे हम लोग का क्या क्या है, नमक है, नमक। यहाँ पे ये मोटी को नमक खिलाने के लिए। देखिए गाइस, मीरम नदी। ओ देवा देवा ओ देवा। अरे लोमो में हूँ ब्रो। ये कितने का है ब्रो? ये कितने का है? इसमें तेरा घर 16 जाएंगे।